get the airdrop. Watch out! Help! I'm being surrounded! Okay. Awesome. Thanks. तुमको साथ वाले को मारने आने दो। जवाब करना भाई, जवाब करना। ओके नहीं, पर उसका एक आ जाएगा ना। हाँ, वो मर गया था पहले। अभी आया, अभी आया, अभी आया। Awesome. Thanks. एक गया, एक गया, इधर गया है। Marked a location. और एक कहाँ है? एक बंदा है आयन का यहाँ पे, ये रहा सामने। सामने है भाई, सामने। पर भाई दोनों में हुआ है। Awesome. Thanks. वो लूटेगा, अभी लूटेगा वो पूरा। से भी आए क्योंकि एमो खत्म हो गई अभी। 30 एमो मिलती है बस।
दो आ गए हैं, दो आ गए। तो अभी बॉट को मारेंगे। बाहर है वो सब, उस साइड दीवार की तरफ। तो उनको पता है कि अपन बाहर निकलेंगे। हट हट। Awesome. Thanks. Awesome. Thanks. वो लोग भी निकलने वाले नहीं है यहाँ से, यही रहेंगे वो। अंदर ही अंदर ही अंदर ही। एक नंबर दूर से मार रहे हैं भाई। ऊपर है, ऊपर पायरी में है इस साइड। सामने था सर। एक नंबर भाई, कहाँ उतरा है? सामने। देखते हैं। तुम्हारे किल कितने हुए? 3। मेरे पे एक ही हुई थी, उनकी 0। हाँ, होता है।
मैं तो खुद ही 0 किल में भी विनर हुए। क्या करे, बंदे नहीं मिलते, और बंदे मिलते तो अपने सब यही लोग मार देते। हम्म। आना आना आना। देखते हैं। लूट लो सब, भर लो पूरा। हाँ, एमो स्मोक वगैरह रख लो। कोई भी फायरिंग करते तो एमो स्मोक नेट वगैरह सब रख लो। अकेले में वही ज्यादा काम आता है। ऊपर वो है वो देखो, सामने से आ नहीं रहा है। ये तो आ रहा है, ऊपर भी है। ऊपर है, देखो ऊपर, उधर सीधे में। Let's fight Let's together. Fight स्कोप भी नहीं है ना together. वैसा। अच्छा, स्कोप भी नहीं है। इधर नहीं, इधर नहीं, राइट साइड में। पूरा बाहर। अभी बाहर निकलो जब भी पता चलेगा। अब थोड़ा लेफ्ट, लेफ्ट लो। हाँ हाँ, बस। अरे ये तो Awesome. बॉट है। Thanks. तीन ही तीन ही Awesome. बाकी है बस। टेंशन मत। और वो सामने में ही है, वो उधर से ही आएंगे। वो तीनों हो सकते हैं मेरे हिसाब से। तीनों होंगे तो थोड़ी मुश्किल होगी। एक दो होंगे अकेले अकेले तो फिर आसानी हो सकती। नहीं बनेगा। बन जाएगा मेरे हिसाब से भी ऐसे ही बन जाएगा। इधर नहीं है बंदे, आएंगे तो पता चल जाएगा। अरे मर्जी इधर आई ही है है। भाई। आए है क्या? मर्जी आई है। बग्घी है ये। हाँ, वो वाले घर पे हो सकती है, बड़े घर पे आई हुई। हाँ हाय हाय। एक दो, दो है। एक साइड में। पहले छत्ते वाले को मारोगे तो वो ठीक रहेगा। अरे ये तो समझ भी नहीं आता अभी। दोनों आगे के तो वो गायब हो गया, बालकनी वाला। आगे आइए, इधर आगे, सामने आगे। तो उनको भी पता है कि यहीं पे जाना है। डेट नहीं नेट है। है क्या? कोई तो प्रॉब्लम नहीं, नेट तो भी थोड़ा बहुत ध्यान रहता है, इसलिए मैं नेट और स्मोक तो पहले रखता हूँ। एमो कम रखूंगा। नहीं है नहीं है। फायरिंग करके गलत किया। फायरिंग, बस फायरिंग ही नहीं करनी। और वो पीछे वाला भी एक बाकी है। ये दो है और वो पीछे वाला एक है। आ जाएगा वो, मेरे हिसाब से इधर ही आएगा वो, जो पीछे था ऊपर Okay. में। वो अभी निकलने वाले हैं ही नहीं, वहीं रहेंगे।
वो एक आया, इधर देख रहा है। दूसरा कहाँ है? दूसरा दिख नहीं रहा है। वही तो एक ही दिख रहा है। आया, मैं बताया था नहीं, पक्का आएगा पीछे वाला। आ रहा है, पीछे ही वाला आया है, पक्का बता रहा हूँ। इधर फायरिंग होगी फिर वो दोनों आएंगे। उन दोनों में फायरिंग किए थे भैया ने। देखो वो उधर मार रहे हैं, क्योंकि ये अकेला है नीचे वाला भी। और वो तो ये भैया भी अकेले। Okay. Awesome. Awesome. अब दो बाकी। पूरा सब कुछ ले लो, अभी काम आएगा सब। एक ऊपर है, वो देखो। उसके ऊपर उन दोनों को पता है कि एक बाकी है, हिलने वाले नहीं वहां से, वहीं पे रहेंगे। थोड़ा सा गलत जगह पे। जॉइन स्टार्ट। अब बहुत जल्दी जल्दी आएगा। अब यहाँ पे। और ये सबसे उन्हीं की तरफ है। वो है, उतरा। एक आ गया। मेरे हिसाब से दोनों आ गए। फिर दिखना नहीं चाहिए इसलिए वो कर रहे हैं। अब आएंगे। पूरा मारो, पूरा मारो, पूरा मारो। We're बहुत the best. जबरदस्त। We are number one. इसके क्या फायदा है?